हेलो गाइस, वेलकम ऑन माय चैनल बुक्स एंड पेजेस। आज मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने जा रहा हूँ। दुनिया का हिचकी लेने का रिकॉर्ड, सबसे ज़्यादा देर किसने हिचकी ली, ये रिकॉर्ड है चार्ल्स ऑसबॉर्न के नाम, जिन्होंने लगभग 67 साल तक हिचकी आई। चार्ल्स ऑसबॉर्न को 1922 में उनकी हिचकी स्टार्ट हुई थी और ये हिचकी जब तक उनकी डेथ हुई 1990 में, तब तक रही ये हिचकी। वही हिचकी आने का कारण क्या रहा कि वो एक भार उठा रहे थे, हॉग हॉग उठा रहे थे बचने के लिए। 350 पाउंड का था ये। तो उस टाइम ये हिचकी स्टार्ट हो चुकी और ये हिचकी रही इतनी लंबी। तो ये रिकॉर्ड उनके नाम है, ऑसबॉर्न के नाम। तो लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।